अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद है जी तमाम शौकीन दोस्त खैर आफियत से होंगे। शौकीन दोस्तों, आज की वीडियो में अपने चूज़ों के लिए मैं लाइव खुराक तैयार करने लगा था, यानी कि उनके लिए कीड़े तैयार करने लगा था। तो मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ भी शेयर करूं। जैसा कि आपको पता है कि मौसम की तब्दीली का अमल जारी है और आजकल का जो मौसम चल रहा है तो उसमें ना जो इनके लिए हाई प्रोटीन के कीड़े बनते हैं ना, तो आज आपको बनाकर भी बताऊंगा। कुछ दोस्त कहते हैं जी कीड़े सही बनते नहीं हैं, ठीक है, क्या तरीक़ाकार होता है, किस तरह हमें बनाने चाहिए, ठीक है, हमारे सही नहीं बनते वगैरह वगैरह। तो आज आपको सिंपल तरीका बताऊंगा, ठीक है। तो जिसके लिए आपको ये खल की ज़रूरत होगी। ये खल लेकर आया हूँ मैं, ठीक है, और ये 5 केजी तो हर मैं लेकर आया हूँ और ये मेरे बहुत दिन चलेगी, ठीक है। तो आपने सिंपल जो बनाने का तरीका होता है ना, आपने थोड़ी सी ना ऐसे जो ये ठोस होती है ना, इसको आपने ना छोटे पीस करने हैं,